हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आज हम हमारे नए टेक चैनल पे कुछ धांसू अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। जैसे कि आपने थंबनेल और टाइटल तो देख ही लिया होगा, लेकिन चलो हम अभी शुरू करते हैं। आपने ये गाड़ी ऑफ कोर्स चलाई होगी, जो ऐसे पीछे करके ये क्या हो गया, फेल हो गया बे। ऐसे पीछे करके ये आगे जाती है, गिर गई, रहने दो। ऐसे तो गाड़ी आपने चलाई ही होगी। फिर आती है ये वाली गाड़ी। यहाँ पे जरा सा ये कर देना, एक काम करता हूँ मैं, उल्टी करता हूँ। हाँ, तो ये देखो। ये गाड़ी आती है जो होती है रिमोट कंट्रोल। आपने ये भी चलाई होगी, लेकिन आपको वह मज़ा नहीं आया होगा। लेकिन आज मैं लेके आया हूँ एक ऐसी गाड़ी जो कि अपना रूप बदल सकती है, ट्रांसफॉर्मर कर सकती है। आपने वो ट्रांसफॉर्मर मूवी देख ही ली होगी ऑफ कोर्स, क्योंकि वो बहुत ब्लॉकबस्टर मूवी थी। उसकी ही एक छोटी सी गाड़ी में तब्दील हुई है। 1000 से 1500 के बजट में ये गाड़ी आती है। मैं आपको अभी दिखाता हूँ। बूम। ये है वो गाड़ी, ये ट्रांसफॉर्मेशन कर सकती है। इससे पहले हम इसको ओपन करें। यहाँ पे देखो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की इसकी रेडियो फ्रीक्वेंसी है। इसमें लाइट भी है 1/12। ये ट्रांसफॉर्मर हो सकता है और 5 चैनल की गाड़ी है। चलिए हम इसको अब अनबॉक्स करते हैं। और ये 6+ एज के लिए है, क्योंकि इसमें छोटे छोटे पार्ट्स भी हैं जो कि कोई भी ले सकता है। एक काम कर रहा हूँ मैं, इस बॉक्स से निकालने के बाद आपसे मिलता हूँ। गाइस, ये देखो, ये बॉक्स से निकल गई है। काफ़ी सी ऐसे अच्छी लग रही है। ये बुगाटी की कॉपी है, लगता तो है। यहाँ पे तो लैम्बोर्गिनी दिखी थी, लेकिन वो उसका दूसरा मॉडल होगा। लेकिन ये भी बहुत अच्छी लग रही है, क्योंकि ये बुगाटी कौन सी है मुझे पता नहीं, लेकिन सर्च करते हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कौन सी बुगाटी है। वो बहुत अच्छी। और ये रहा वो बॉक्स जिसमें से निकाला है। अंदर में तो सिर्फ थर्माकोल ही है, कुछ अच्छा तो है नहीं। ये देखो, बाय द वे ये मैंने मुंबई से ली है। ये देखो, अब पढ़ लेना। ओके। अभी हम इस बॉक्स को फेंक देते हैं, चले जाए वहाँ पे। और अभी हम इस गड्डी को अनबॉक्स करने वाले हैं। सबसे पहले ये हमारी गाड़ी को हम सबसे लास्ट में अनबॉक्स करेंगे। सबसे पहले यहाँ से हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आती है उसकी पावर केबल। तो इसमें वो सिंगल वाली बैटरी आती है। देखो यहाँ पे ये देखो, ये बैटरी, इससे ये गाड़ी चलती है। बहुत छोटी है, लेकिन इसको चला लेती है, बहुत अच्छे से चलती है। देख लेंगे हम। ये क्या खड़ी भी नहीं रहती है। हाँ, रह गई खड़ी। ये आया, और फिर आएगा हमारा रिमोट कंट्रोल। वैसे आप देखोगे कि इसमें सील नहीं है, क्योंकि मैंने उसको ज़रा सा अनबॉक्स करके देखा था जब मैं लेने गया था। तो उसमें से अभी रुको, मैं ये खोल के आपको दिखाता हूँ। और ये खोलने के लिए हमारे पास है ये लेजेंडरी स्क्रू ड्राइवर। चलो खोलते हैं इसे। मैंने अभी ये स्क्रू खोल दिया है। ये देखो, आप देख सकते हैं, बहुत छोटा सा है, इसलिए तो 6+ एज लगती है इसको, क्योंकि वो जो छोटे बच्चे होते हैं ये उसको मुंह में डाल देते हैं और फिर गड़बड़ हो जाता है सब कुछ। अभी अब हम इस रिमोट कंट्रोल को देखते हैं। बहुत अच्छा डिज़ाइन है इस रिमोट कंट्रोल का, और क्वालिटी भी अच्छी है, बहुत अच्छी है। ये देखो, कुछ हो ही नहीं रहा है, इतना वाइब्रेशन ही नहीं हो रहा है। बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। ये उसका लेफ़्ट राइट का बटन, ये उसका आगे पीछे, ये है उसका आई गेस डेमो मोड, जिससे ये खुद ही चलने लगता है। ऑटो पे नहीं है, खुद में चलने लगता है, फिर वो गिर गया खाते रहता है। और ये उसका ट्रांसफॉर्मेशन का रिमोट बटन। अभी हम इसमें देखते हैं। इसमें हमें डबल ए की 2
बैटरी लगानी पड़ती है। ऑफ कोर्स मैंने एवरीडे की लगाई है क्योंकि वो बहुत मिल जाती है। तो अभी हम इसको बंद कर देते हैं। इसको एक काम करता हूँ, मैं लगा के आता हूँ। डन। सो ये लग चुका है, इसको हम साइड में रख देते हैं और अभी हमारी गड्डी को हम अनबॉक्स कर देते हैं। पहले वे उस शॉपकीपर ने मुझे बताया था कि इसको पीछे से अनबॉक्स करना, क्योंकि आगे का पार्ट तो यहाँ पे, ये देखो मैं दिखाता हूँ, ये उसका ट्रांसफॉर्मेशन का पार्ट है, इसलिए वो ये हो जाता है। सो अभी इस थर्माकोल में कुछ बचा नहीं है, सो इसको भी हम साइड में रख देते हैं। और ये है हमारी गाड़ी, बहुत अच्छी है, लेकिन इसमें थोड़ी सी धूल चढ़ गई है, ये हो जाता है। अमेज़ॉन पे इसका लिंक है कि नहीं वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन मुंबई में CST में ये बहुत आराम से मिल जाती है। तो चलो ये देखो आप इसकी फ़र्स्ट लुक, मेरे लिए सेकंड है लेकिन आपके लिए फ़र्स्ट लुक। ये देखो सब साइड से देखो आप। ओके, सो अभी हम इसमें बैटरी लगाते हैं और फिर मैं दिखाता हूँ आपको। एक हाथ से कैमरा पकड़ा है और एक हाथ से घुमा रहा हूँ, देखते हैं। चलो निकल गए, ये स्क्रू निकाल दिया, इसको हम साइड में रखते हैं। ये स्क्रू ज़रा अलग टाइप का है, ये देखो। फोकस हो जा, फोकस हो जा, फोकस ही नहीं हो रहा है। रुको रुको रुको, हो जा ना, फोकस ही नहीं हो रहा है। लो अब होगा, हो रहा है क्या? ये देखो यहाँ पे ना, आप देख सकते हो कि यहाँ इस तरह पे वहाँ पे ज़रा सा शाइन मार रहा है और यहाँ पे उसके वो गोल गोल होता है ना, वो है। तो चलो अभी मैं इसमें बैटरी लगाता हूँ, श्योरली इसका एडाप्टर होगा, हमें लगा नहीं ये बैटरी यहाँ पे। सो अभी लगाता हूँ। सो अभी मैंने इसमें बैटरी लगा ली है, रिमोट रेडी है। चलो अभी हम इसको स्टार्ट करके देखते हैं। वॉल्यूम जरा, अरे भाई साहब ये क्या हो गया? ये देखो ये बहुत आवाज़ करता है, इसके लिए भी कंपनी ने हमें बहुत कुछ ऑप्शन दिया है। तो पहले इसका आवाज़ बंद करने के लिए यहाँ पे थोड़ी देर क्लिक करके रखना है और फिर यहाँ पे थोड़ी देर क्लिक करके रखना है। अभी इसका आवाज़ बंद हो जाएगा। हमें इसको एक बार ट्रांसफॉर्म करके देखते हैं। ये देखो अभी इसका आवाज़ भी बंद हो चुका है। तो चलो अब इसे नीचे रखते हैं और फिर तुम्हें चला के दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने इसको नीचे रख दिया है। बहुत खुला स्पेस है और ये डेमो का बटन आप मैंने बोला था आपको, इसको दबा के हम देखते हैं। ये देखो ये खुद ही चलने लगती है, अपने करतब दिखाती है। ये देखो वो कन्वर्ट खुद हो गई। इसको स्टॉप करने के लिए आपको, ओह शिट, इसको स्टॉप करने के लिए आपको कोई सा भी एक बटन दबाने का होता है। वो देखो उसको चक्कर आने लगे, अब मैं भी क्या करूं। सो इसको ज़रा सा हम ये करके देखते हैं। आगे हो जा, यहाँ पे राइट हो जाओ, ये पूरा 360 फिरते हैं। और अभी हम इसको कन्वर्ट करके देखते हैं। देखो ये ट्रांसफॉर्म भी हो गई है। सो यही है वो गैजेट जिसको लेके हमको बहुत मज़ा आता है। और अगर वो ट्रांसफॉर्म में होगी तो वैसे भी वो बहुत तेज तक चलती है। ये देखो, ये देखो,
और ये आधा पौना घंटा इसको चार्जिंग के लिए लगता है और फिर 3 से 4 घंटे तक ये चल जाती है। बहुत अच्छी है, लेकिन बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है। सो अभी इसको बंद कर देता हूँ। और इसका और एक फीचर है जो कि इसे और ही एडवांस बना देता है। अगर आप यहाँ पे आ गए, वो देखो वो आर्मी वाले ट्रक नीचे गिरा हुआ है, और अगर ये है उसका लोगो, जहाँ पे अगर आपने ऐसे किया हो जा रहे, रुको रुको रुको, ये देखो है, ये क्या हो गया बे? एक सेकेंड, कुछ तो गड़बड़ हो गई। रुको, वो गड़बड़ थम गई है। अभी देखो, मुझे तो लगता है ये वहाँ पे तो वो टकरा गए, इसलिए उसका ये फीचर बंद हो गया, लेकिन वहाँ पे काम कर रहा था। अगर हम इसके आगे पे ऐसे हाथ रखेंगे तो ये नीचे हो जाएगी, और यहाँ पे रखेंगे तो ये ऊपर हो जाएगी, ऐसा उसका सिस्टम है। मैंने वीडियो बनाने के चक्कर में उसे वहाँ पे टकरा लिया। अभी क्या करने का, फिर भी मैं देखता हूँ, अगर हो गया तो मैं आपको बताता हूँ। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। आपने देखा एक नया और अच्छी क्वालिटी का ये ट्रांसफार्मर है। वैसे तो वहाँ पे कुछ तो हो गया था, अभी तक तो ये चल रहा था, देखेंगे। तो चलो, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो कल या परसों आ जाएगी, आप देख लेना। सो बाय।